हेलो एवरीवन वेलकम टू स्वस्ति कंप्यूटर। आपण समस्त को मु स्वागत करुच्ची स्वस्ति कंप्यूटर को। आसंतु फ्रेंड्स, आज मु आपण मानक पई नेइके आछि गोटे सुंदर वीडियो जो थरे आपण मानक को मु देखेबी डेल इन्स्पिरन मॉडल रो होची गोटे लैपटॉप मो पाखु को आछि जोटा कि प्रॉब्लम कोन होची ना कस्टमर रो सब की गुड़ाक बहुत काम करूनी ताने कीबोर्ड प्रॉब्लम अच्छी प्लस तार बैटरी भी प्रॉब्लम अच्छी बैकअप बिल्कुल दौनी सिस्टम पूरा हैंग होची चलुनी बिल्कुल फॉर्मेटिंग हबो विंडोज भी लोड हबो ता सहित बाकी रिक्वायरमेंट सब सॉफ्टवेयर सब लोड हबो। लैपटॉप रो मॉडल टिके ऑड मॉडल अच्छी इन्स्पिरन मॉडल आपण समस्त जानिथिबे कीबोर्ड इंस्टॉलेशन बहुत माने क्रिटिकल आउ लैपटॉप बहुत सेंसिटिव जोटा कि तार लैपटॉप रो हिंज भी ब्रेक होबार बहुत संभावना अच्छी। लैपटॉप को बहुत केयरफुली मु वर्तमान ताको ओपन करूची तार कीबोर्ड को ओपन करके नुआ कीबोर्ड इंस्टॉलेशन पई लैपटॉप ऑलरेडी मु आपण मन सामने देखथुबे खोली सारलेनी ताको वर्तमान कीबोर्ड को ओपन चली तो वर्तमान कीबोर्ड ओपन सरला परे ताको पुणी कीबोर्ड इंस्टॉलेशन नुआ हबो प्लस बैटरी इंस्टॉलेशन हबो आउ ए मॉडल रे इंस्टॉलेशन जो बैटरी दउची इनबिल्ट बैटरी दउची इनसाइड बैटरी दउची तेणु से इनसाइड बैटरी ही ताधर लागिवो। तो मैं वर्तमान आपण मानकू देखौची कि केमिति कीबोर्ड को आको इंस्टॉलेशन करा होची। तो पूरा कीबोर्ड को पूरा परफेक्ट इंस्टॉलेशन पाई आधे सोल्डरिंग करिया को पड़े फाइबर सोल्डरिंग करिया को पड़े आउ बहुत केयरफुली करिया को पड़े नाले फाइबर खराब भी हो जिवो। लैपटॉप रो कीबोर्ड ऑलरेडी इंस्टॉलेशन सरी गलानी कीबोर्ड प्रोटेक्ट गार्ड को वर्तमान ताको इंस्टॉल करिवा। आउ फ्रेंड्स कहबी जदि आपण माने प्रथमे आपण आज फर्स्ट टाइम पे जदि आपण मो चैनल को देखुचंती तो हमर स्वस्ति कंप्यूटर रो जो चैनल को सब्सक्राइब करि नियंतु बेल आइकन को दबाई दियंतु जेमति कि आगु को भलो भलो वीडियो आपण को प्रथमे मिली परिबो। आपण माने जो मॉडल रो लैपटॉप रो वीडियो चाहूँगी कमेंट रे मध्य जणांतु निश्चिंत से मॉडल वीडियो नहीं कि आपण आसबि। आउ चलतु फ्रेंड्स बर्तमान लैपटॉप ऑन करके आगे चेक करनवा लैपटॉप रो आ भितर फ्रेंड्स मो विंडोज तार इंस्टॉलेशन ऑलरेडी कर देइछि आधे कहीं विंडोज इंस्टॉलेशन में बहुत समय लगे वीडियो बहुत लंबा हो तेणु से मु ऑलरेडी इंस्टॉलेशन कर देइछि। तो चलतु ऑन करके ताको चेक करि नबा ऑन ठीक ठाक होउछि कि नै आ कीबोर्ड पूरा चेक करि नबा कीबोर्ड ठीक से चलुछि कि नै सब सॉफ्टवेयर ता देरे इंस्टॉलेशन कर दबा प्रोग्राम को रन कर दबा कंप्लीट आपण चेकिंग देखंतु वीडियो को लास्ट पर्यंत बनि रहंतु कंप्लीट डिटेल्स आपण जानि परिबे।
ऑलरेडी फ्रेंड्स सबू चेकिंग सरीगला लैपटॉप रे लैपटॉप बर्तमान फुल रेडी। तो बर्तमान आप मैंने देखो लैपटॉप कंप्लीट रेडी है कि अच्छी कस्टमर को डिलीवरी दवा कंडीशन बर्तमान है कि अच्छी। तो ताको आउे चार्जिंग टी चेक करदे आउे बाकी आम कस्टमर को कॉल करके कहीदे कि लैपटॉप ऑलरेडी रेडी। तो फ्रेंड्स आपण मानू मुझे कहबी जदि मोर चैनल को प्रथम थर आज आसचंती तो निश्चिंत सब्सक्राइब कर नहीं जातु कहीं ना आगामी समय रे भल भल वीडियो आपण मानक पई मु नहीं कि आसीबी। आउ जदि आपण मानकर कौन लैपटॉप रो मॉडल ऊपर वीडियो रिक्वायरमेंट अच्छी तो मत निश्चिंत कमेंट रे जणांतु मु निश्चिंत आपण को मैंने हेल्प करी तार वीडियो आने चेष्टा करी। तो चलतु फ्रेंड्स जदि वीडियो आपन को भल लगी था लाइक करने को भूलिबेनी आउ वीडियो को शेयर करने को भूलिबेनी। रहिली टाटा बाय बाय पुणी देखा हवा नेक्स्ट वीडियो रे।